तो हम लोग अपना ट्रक को लेके यहाँ से निकल चुके हैं। हम लोगों को आगे शेर को पिक करना है और उसकी जगह पे पहुँचाना है, उसके लोकेशन पे। तो अभी हम लोग अपने धनु को लेकर निकल पड़े यहाँ से ट्रक के पास। और इस पुल के ऊपर कहीं हमारा ट्रक गिर न जाए, किसी तरह समझते समझते लेके जा रहे हैं ताकि जल्दी से शेर को ले जाके उसके पिंजरे में छोड़ दें। ये देख सकते हैं हमारी धनु कितनी चमक रही है। और हम लोग को उधर जाना है और यहाँ पे हम लोग को शेर मिल जाएगा। ये देखिए ये शेर कितना बड़ा है, देख सकते हैं। अब इसको ऊपर चढ़ा के चढ़ जाओ, किधर किधर भाग रहे हो, चढ़ जाओ। अब देखिए अब फिर चढ़ चुका है। अब लोड हो जाएगा अच्छे से, उसके बाद फिर से लेके निकलते हैं हम लोग वही पुल की तरफ से। पुल के ऊपर से लेके जाएंगे। देखिए शेर कैसे उछल रहा है। धनु भी हमारी बहुत चमक रही है, कहीं गिर ना जाए पुल से नीचे। गिरा बच गया, थोड़ा सा के लिए बच गया। तो आज तो हमारी धनु चली गई रहती। तो अब हम लोग को यहाँ से सीधा जूट में जाना है और इसको इस शेर को रखना है ताकि ये शेर किसी को हमला न कर दे। बच्चों इससे दूर रहे, ये बहुत खतरनाक होता है। तुम लोग का आगे है जो वहाँ पे ले जा कर के रखना है इसको। तो बस पहुँचने वाले हैं, पहुँच के इसको रखना है और फिर धनु को लेके वापस आना है। बस पहुँच गई ये जो। और यहाँ पे हम लोग को रखना है, वही सिर को नीचे रख देंगे, उसको पिंजरे में डाल देंगे और छोड़ देना है। ये रहा इसका लोकेशन। यहाँ पे तो गार्ड भी अंकल थे। चलो अब शेर को इसके अंदर ले जाना है। हम बकरी है, बहुत सारे जानवर रखे हुए हैं।